नमस्कार मु सुशांत नायक आज के दिन में जो ठंडा और काशर जो माहौल तैयारी से समस्त भयभीत घर लुचिक अच्छे भी बहुत जीवन और धनर बहुत क्षति हुए तो तापी आम जो गौसेवक अच्छु छोट चिकित्सा बाहर कर घर माँ मान जदि घरे माँ मैंने ये चिकित्सा को ठीक ग्रहण करेंगे सुरक्षित रहे और जीवन और धनर सुरक्षा हो पार तो ये आज के दिन में 2-3 जिन देखु प्रथम है ज्वर हवा आ द्वितीय है आपंकर ऑक्सीजन कम आम जदि क्या ज्वर हो माँ मान अनुरोध देशी गाईर बिलोना वाला घी बिलोना जो से घी को गोटे ग्लास गरम पानी में जदि गोटे चामच ये घी को पकई से पीबे ग्लास रू पानी सरला ये ग्लास रू पानी सरला पूर्व ज्वर भी से जगह ठीक है तो प्रथम है ज्वर ठीक है आसो ऑक्सीजन आम के ठीक करवा देशी गाईर गोबर आम आप चाहिए आमको नहीं पारे ना जेकोसी गौसेवक गौशाला पाइपर ऑक्सीजन गोटे चमच ऑक्सीजन पाउडर सागर आम जो गोधारा तैयारी कर 10 बुंदा गोटे चमच ऑक्सीजन पाउडर आ 10 बुंदा हूँ गोधारा आपको दिन को 3 थर खाए आउ छाती में कफ थी ऑक्सीजन कम हुए से जो कफ क्लियर अच्छी आपको छाती जो लंग्स एरिया अच्छी छाती और पेटे आप व्यवहार करेंगे कहले आप कफ कमिज जदि काश हुए त्रिकटू आप घर चाहिए तैयारी करेंगे पिपड़ी गोलमरीच आ शुंठी सामान सामान भाग करेंगे ना आम पाखे अच्छे त्रिकटू ताको महो सागर मिसेकी दिन को 2 थर खाइले आप काश कटिज जदि काश होता है आउ स्टीम आप निश्वास नहीं पारे ठीक है ये स्टीम मेसीन नहीं आसवे ये हूँ स्टीम मेसीन आधे पानी पकई तले गरम कले जो धूआं बाहर तादे 2 बुंदा पकई स्टीमिंग करेंगे प्रति अधघंटा घंटा कले आप जो ऑक्सीजन लेवल जो कम थो सी आस्ते आस्ते रेक्टिफाई होदी वर्स्ट केस आम बजार खाद्य खाई पूरा बॉडी एसिड कौन मत किसी आमर पेटर एसिड कटुनी आम जो गोमूत्र अच्छी आर पीएच लेवल 12 ରୁ 13 आसो आमको 7 दरकार पेट को थरे आम गोमूत्र पीले आम पेटर एसिड लेवल कटिज यहाँ स्पेशली आम ये ठंडा ज्वर झील कर गोमूत्र अदा तुलसी गोलमूत्र मिसई कर माँ मैंने घरे चालाक ये कम करें खाली घी आउ जो ऑक्सीफोर्ड गोदारे घरे जो जहाँ भी ज्वर ठंडा हो ऑक्सीजन कम थो तुरंत ठीक हो आम देखीचु ठीक 15 मिनट लगुच जिन ठीक है ज्वर तो ग्लास पानी पीले ज्वर गला ऑक्सीजन आपको खाइले ऑक्सीजन ठीक है ठीक 15 मिनट भितर आम देखीचु 80 जार ऑक्सीजन 80 लेवल जो ऑक्सीजन ठीक 15 मिनट भितर ऑक्सीजन ठीक हो सब माँ मान अनुरोध बर्तमान डॉक्टर मैंने बहुत किसी कर आपण मैंने घर मूर्छा संभालतु आए जिन को रखु घर को सुस्थ करूँ किसी भयभीत बाहर नहीं आदि भयभीत हेल्ले निजे भी असुविधा पड़े घर पर भी असुविधा